दोस्तों नमस्कार। आज हम वॉशिंग मशीन के बारे में बात करेंगे कि वॉशिंग मशीन कौन सी दिशा के अंदर होगी तो आपको बेनिफिट होगा और कौन सी दिशा के अंदर होगी तो आपको नुकसान होगा। तो सबसे पहले हम नॉर्थ दिशा से बात करते हैं कि नॉर्थ दिशा जो अवसर की दिशा है, इस दिशा के अंदर अगर वॉशिंग मशीन होगी तो आपको नए अवसर नहीं मिलेंगे और आपका धन का भी अपव्यय होगा, क्योंकि वॉशिंग मशीन का काम है धोना। तो ये जो कार्य है नॉर्थ दिशा के अंदर अगर वॉशिंग मशीन है तो आपका धन का भी अपव्यय होगा और इसके साथ साथ आपके जो अवसर है वो भी हाथ से चले जाएंगे। तो इसलिए नॉर्थ दिशा के अंदर वॉशिंग मशीन नहीं होनी चाहिए। जो अगली दिशा है नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट के अंदर अगर वॉशिंग मशीन होगी तो आपके स्वास्थ्य संबंधी समस्या आएगी। आपका स्वास्थ्य के अंदर उतार चढ़ाव होते रहेंगे, बार बार बीमार रहना, ये आपके जीवन में एक वॉशिंग मशीन के कारण होगा। और जो अगली दिशा है नॉर्थ ईस्ट, जो स्पष्टता का जोन है, यहाँ पर वास्तु पुरुष का सर होता है। अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन होगी तो एक स्पष्टता नहीं आएगी, किसी बात का जो सही निर्णय है वो नहीं कर पाएंगे और आपके दिमाग में कुछ न कुछ थॉट हर समय चलते रहेंगे। ये सब कारण वॉशिंग मशीन के कारण है। जो अगली दिशा है ईस्ट नॉर्थ ईस्ट, ये मनोरंजन की दिशा है। अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन होगी तो आप किसी मनोरंजन के क्षेत्र के अंदर आपके जीवन में उतार चढ़ाव आते रहेंगे, उथल पुथल रहेगा, क्योंकि ये इसका वॉशिंग मशीन का काम है घूमना घूमना, और जिसके कारण आपका मनोरंजन जो क्षेत्र है वो डिस्टर्ब होगा। इस दिशा सामाजिक संपर्क की दिशा है, सोशल की है। तो इसके अंदर अगर वॉशिंग मशीन होगी तो आपके संबंध खराब होते जाएंगे और एक अनिश्चितता आपके जीवन के अंदर आएगी। ईस्ट साउथ ईस्ट ये सबसे बेस्ट दिशा है वॉशिंग मशीन के, क्योंकि ये चलने की दिशा है। तो वॉशिंग मशीन का काम है चर्निंग करना। तो जब ये अगर वॉशिंग मशीन वहां पर होगी तो आपके जीवन में जो मंथन है उस मंथन का सॉल्यूशन यहाँ पर वॉशिंग मशीन होने से आपके जीवन के अंदर होगा। तो सबसे जो आदर्श स्थान वॉशिंग मशीन का है वो ईस्ट साउथ ईस्ट है। जो ईस्ट और साउथ के जो नजदीक है, ईस्ट की जो दिशा है ईस्ट साउथ ईस्ट, इस दिशा के अंदर अगर वॉशिंग मशीन होगी तो आपके जीवन में जो सही निर्णय करने की जो क्षमता है वो आपके अंदर उपलब्ध होगी। इसलिए वॉशिंग मशीन की जो आदर्श स्थान है ईस्ट साउथ ईस्ट दिशा है। और जो अगली दिशा है साउथ ईस्ट, यहाँ पर अगर ये जो साउथ ईस्ट है ये धन से संबंधित दिशा है। अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन होगी तो आपका जो धन है वो खत्म होता जाएगा, नष्ट होता जाएगा। इसलिए साउथ ईस्ट दिशा के अंदर वॉशिंग मशीन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये जो डेली इनकम आती है वो साउथ ईस्ट दिशा से ही आती है। अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन होगा तो वॉशिंग मशीन का काम क्या है, वॉश करना किसी भी चीज। तो अगर यहाँ पर होगी तो ये थोड़ी आपको समस्या करेगी। और साउथ साउथ ईस्ट के अंदर होगी ये आत्मविश्वास की जो क्षेत्र है, और यहाँ पर अगर वॉशिंग मशीन होगी तो आपका आत्मविश्वास कमजोर होता जाएगा। और जो अगली दिशा है साउथ, ये समृद्धि की दिशा है, ये आपके नाम फेम की दिशा है। और अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन होगी तो आपका नाम और फेम कम होता जाएगा। और साउथ साउथ वेस्ट ये डिस्पोजल है। तो डिस्पोजल के जोन के अंदर वॉशिंग मशीन ऐसे भी कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम अगर यहाँ डिस्पोजल के अंदर होगा तो वो अपना कार्य सही तरीके से नहीं करेगा और खराब होता जाएगा। और अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन होगी तो आपके धन का ना चाहते हुए भी अपव्यय होगा। साउथ वेस्ट दिशा ये संबंधों की दिशा है। अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन होगी तो अपने संबंध बिगड़ जाएंगे, पति पत्नी के बीच और माता पिता के बीच, भाई बहन के बीच, इन सब के बीच जो संबंध बिगड़ने का कारण, यहाँ तक कि तलाक तक हो सकता है अगर साउथ वेस्ट के अंदर वॉशिंग मशीन हो। तो सबसे पहले आपको ध्यान ये रखना है कि सबसे बड़ा ये चीज है संबंध। तो इसके लिए साउथ वेस्ट के अंदर आपको वॉशिंग मशीन बिल्कुल भी नहीं रखना है। और जो अगली दिशा है वेस्ट साउथ वेस्ट, ये एजुकेशन की दिशा है, बचत की दिशा है। अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन होगी तो आपके बच्चे एजुकेशन पढ़ाई के अंदर ध्यान नहीं देंगे और आपकी जो बचत है, जो संकट के समय जो धन काम आता है वो धन आपके पास नहीं रहेगा, क्योंकि अगर यहाँ वॉशिंग मशीन होगी तो वो सब
वॉश कर देगी। और वेस्ट है प्राप्तियों की दिशा, यहाँ लाभ का स्थान है। अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन होगी तो आपको लाभ की प्राप्ति नहीं होगी और आपको किसी भी व्यापार के अंदर बेनिफिट नहीं होगा। और जो वेस्ट नॉर्थ वेस्ट की डिप्रेशन का जोन है, तो यहाँ पर अगर वॉशिंग मशीन होगी तो आपके अंदर जो थॉट्स अटके हुए हैं, जिसके कारण आप डिप्रेशन में जा रहे हैं, तो उस थॉट्स को यहाँ वॉशिंग मशीन होगी तो उसका काम है चर्निंग करना, तो जिससे आपके थॉट्स आगे की ओर प्रक्रिया करते रहेंगे, गतिशील हो जाएंगे, जिससे कि आपको डिप्रेशन कम करेगा। तो यहाँ पर भी वॉशिंग मशीन के लिए आदर्श स्थान है। और जो अगली दिशा है नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट ये सपोर्ट की दिशा है और बैंकिंग की दिशा है। अगर आप अगर डिप्रेशन में नहीं है, आप स्पष्ट है, तो आपको समाज के अंदर संपर्क अच्छा बढ़ेगा, जिससे आपको हर समय सपोर्ट मिलेगा। तो ये वॉशिंग मशीन यहाँ भी रख सकते हैं आप। नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट, यहाँ पर वॉशिंग मशीन नहीं रखना चाहिए क्योंकि ये अट्रैक्शन का जोन है। अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन होगी तो आपका अट्रैक्शन खत्म हो जाएगा। यहाँ तक हमने ये सीखा है। तो सबसे अच्छी जो दिशा हमने देखी है वॉशिंग मशीन के लिए, एक तो हमने देखी ईस्ट साउथ ईस्ट, यहाँ पर आप वॉशिंग मशीन रखें तो आपका मंथन अच्छा सा होगा। और जो दूसरी दिशा हमने देखी है वेस्ट नॉर्थ वेस्ट, ये जो डिप्रेशन की जोन है, यहाँ पर अगर वॉशिंग मशीन रहेगी तो आपको डिप्रेशन में जाने नहीं देगा। तो ये दो चीजें आपकी दो दिशा है वो वॉशिंग मशीन के लिए अच्छी हैं। इन दोनों दिशा के अंदर आप रख सकते हैं।